अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू कुकूज़ पॉटपोरी। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह का शुक्र है मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ और बहुत दिनों के बाद फिर से अपना एक व्लॉग अपलोड कर रही हूँ और देखते हैं कि इस व्लॉग में आपको आज क्या नज़र आता है। आई होप कि आपको पसंद आता होगा। कमेंट तो आप लोग बिल्कुल भी नहीं करते हैं, अगर देख भी रहे होते हैं तो प्लीज़ बता दिया करें। थोड़ा सा मतलब कुछ हल्का फुल्का लिख दिया करें तो अच्छा लगता है पढ़ के। और इस तरह से मुझे ये भी पता चलता है कि आपको क्या चीज़ इसमें अच्छी लगी और क्या चीज़ नहीं। ऐसा ना होना कि मैं कुछ ऐसा डालूँ जो आपको नहीं पसंद आता हो और आप मजबूरी में देखते हो। तो प्लीज़ लेट मी नो कि आपको मेरे कंटेंट में क्या चीज़ है जो अच्छी लगती है और क्या चीज़ जो है वो आप चाहते हैं कि मैं इसको रिप्लेस कर दूँ। वैसे भी इट्स वेरी लिमिटेड, नथिंग एक्स्ट्राऑर्डिनरी, लेकिन मेरी अपनी हल्की सी कोशिश है कि जितना मैं कर सकती हूँ मैं करती हूँ। अच्छा, यहाँ पे आई एम ट्राइंग टू कुक आलू चिकन का सालन। वेरी सिंपल, वेरी बेसिक, बहुत ही कम मसालों में जो है मैं बनाती हूँ। उसके लिए मैंने यहाँ पे सबसे पहले 2 प्याज को स्लाइस करके और तेल में फ्राई होने के लिए डाल दिया है। और जितनी देर में ये हल्के हल्के फ्राई होगा, इसमें मैं सारे जो रॉ स्पाइसेस हैं, जो गरम मसाले हैं, वो ऐड कर दूँगी। वो इसलिए क्योंकि वैसे तो यूजुअली मैं जब तेल डालती हूँ तो प्याज डालने से पहले उसमें सारे गरम मसाले डाल देती हूँ, लेकिन आज मैंने इसमें प्याज पहले डाल दिया है और अब मैं उसमें ये गरम मसाले जो हैं ये ऐड कर रही हूँ। इसमें काली मिर्चें थोड़ी सी, एक सिनेमन स्टिक है, एक तेज़पत्ता है और एक बड़ी इलायची और 2-3 लौंगे। दैट्स इट। ये डाल के जब आप इसको फ्राई करते हैं ना तेल में, तो इसकी खुशबू जो है वो पूरे इस तेल में बस जाती है। और जब आपका सालन कुक होता है तो फिर आपको मतलब पता चल जाता है कि आपने इसमें गरम मसाला जो है वो शुरू में ऐड किया था, तो उसकी अच्छी मतलब स्मेल और टेस्ट डेवलप होता है थ्रू आउट योर कुकिंग। अब यहाँ पे मैंने चिकन डाल दी है। अब मैं इसको एज़ यूजुअल थोड़ा सा 2-3 मिनट के लिए भूनूँगी। ये पिंक से जब अपना कलर चेंज कर लेगा, ब्राउन हो जाएगा, तो फिर हम इसमें आगे जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। अच्छा, कुछ लोग हैं ना वो इसको भूनने से पहले ही इसमें जिंजर गार्लिक डाल देते हैं। वो पिंक पिंक सी होती है और उसमें आपने जिंजर गार्लिक डाल दिया तो वो उसका कच्चापन नहीं जाता। वो एक स्मेल होती है कच्चे चिकन की या मीट की, वो एक स्टेज। तो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट होगी कि जब आपने गोश्त डाला हो तो उसको कम से कम 2 से 3 मिनट के लिए आप उसको हल्का सा फ्राई करें, या कुछ नहीं तो सिर्फ इसका लिड कवर कर दें तो वो खुद ही ब्राउन हो जाएगी। अब ब्राउन होने के बाद मैंने यहाँ पे 1 चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया था। अब इसमें हल्के हल्के सारे मसाले डालेंगे, ठीक है। सबसे पहले मेरे पास ये रेड चिली पाउडर है। ये मैंने तो 1 छोटी चम्मच डाली है क्योंकि मेरे पास चिकन कम थी। तो और उसके बाद मैंने 1 क्वार्टर टीस्पून जो है इसमें मैंने हल्दी ऐड की है। और इसके बाद मैंने इसमें 1 टीस्पून जो है करी पाउडर, जो सालन मसाला होता है, वो ऐड किया है। और इसके बाद मैंने इसमें नमक हस्बे ज़ायका ऐड किया है, ठीक है। और इसको आप अच्छी तरह से भून लें, 2-3 मिनट इसको भी भूनें। मैं हमेशा कहती हूँ कि किसी भी खाने का जो ज़ायका है वो सिर्फ उसकी भुनाई से आता है। अगर आपने उसको अच्छी तरह से भुना नहीं है तो मसाला भी कच्चा रह जाएगा और वो आपकी सारी मेहनत जो है वो वैसे ज़ाया हो जाएगी। अच्छा, यहाँ पे मैंने इसमें 2-3 चमचे भर के दही डाल दिया है और दही डालने के बाद भी मैं इसको अच्छी तरह से भूनूँगी, ठीक है। फिर ये है कि मसाला भुन जाएगा, तेल इसका हल्का सा ऊपर आएगा, तो आपको पता चलेगा कि ये मतलब दही अच्छी तरह भुन चुका है। अच्छा, यहाँ पे मेरे पास एक बड़ा टमाटर था। आप चाहें तो उसको चॉप करके डाल दें, आप चाहें तो उसके क्यूब्स करके डाल दें, आप चाहें तो उसको वैसे ही डाल दें, उसकी स्किन पील ऑफ हो जाएगी। लेकिन मैं इसको ग्रेटर से ना इस तरह से ग्रेट कर लेती हूँ तो उसकी स्किन वैसे ही बाहर रह जाती है और सारा पल्प जो है इसका वो सालन में ऐड हो जाता है। तो इसमें ये होता है कि वो चंक्स फिर आपके मुंह में नहीं आते हैं ना। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे टमाटर के बाद जो है ये आलू डाल दिए हैं यहाँ पे, और आलू के साथ ही मैंने इसमें हरी मिर्च भी डाल दी हैं। अच्छा, जो लोग जो मैं जो खाना बनाती हूँ तो उन लोगों को पता है
कि मुझे ये जो पतली वाली तेज़ वाली हरी मिर्चें हैं बहुत पसंद हैं, तो मैं यूजुअली अपने खानों में कोशिश करती हूँ कि मैं यही डालूँ। अच्छा, ये जो मैंने डाला है ये रेड कश्मीरी लाल मिर्च है। ये मैंने सिर्फ़ कलर के लिए डाला है, ठीक है? और ये जो है ये आखिर में एक छोटा-सा चमचा मैंने गरम मसाला पाउडर है वो डाला है, ठीक है? ये जो दोनों चीज़ें हैं ये बिल्कुल आखिर में डलती हैं, क्योंकि गरम मसाला से तो आपको फ्लेवर थोड़ा-सा आएगा, खुशबू आएगी, और जो कश्मीरी लाल मिर्च है उससे कलर आएगा आपके सालन में। जो लाल सी एक तरी सी आती है ना, वो इसकी वजह से आती है। अक्सर लोग कहते हैं कि यार हमारा सालन लाल नहीं होता, तो उसमें ये होता है कि एक तो आपने लाल मिर्च कम डाली होती है, और दूसरा ये कि अगर आप उसमें टमाटर ऐड नहीं करें या ये कश्मीरी लाल मिर्च ऐड नहीं करें, तो आपका जो सालन है ना वो थोड़ा-सा फीका सा मतलब लगता है। हालाँकि वो होता नहीं है, लेकिन बस लगता है ऐसे ही। अब आप देख रहे होंगे कि मैं काफ़ी देर से इसकी बुनाई कर रही थी, तो उसका तेल बिल्कुल अलग हो चुका था। सालन इट्स ऑलमोस्ट सॉटेड और बहुत अच्छा मसाला इसका पक चुका है। अब मैं इसके अंदर एटलीस्ट 2 टू 3 कप्स ऑफ बॉइलिंग वाटर डाल रही हूँ, और आप इसमें ठंडा पानी हरगिज़ ना डालें, वरना आपके जो आलू हैं वो सख्त रह जाएंगे, और फिर वो है कि ये बॉयल आने में फिर टाइम लग जाएगा और मसाला आपका बिल्कुल फीका पड़ जाएगा इस तरह से। हमेशा खाना पकाते वक्त आपने अगर पानी ऐड करना है तो वो गर्म पानी ऐड किया करें। आइदर इट्स बॉइलिंग तो अच्छा है, बहुत ही अच्छा है, और अगर नहीं तो फिर आप कम से कम इतना हो कि वो मतलब नीम गर्म से थोड़ा ज़्यादा पानी। आपके पास अगर इलेक्ट्रिक केटल है तो आप वहाँ पे उसको रख दें, खाना पकता रहेगा साथ साथ, पानी गर्म होता रहेगा। और अगर नहीं तो फिर आप चूल्हे पे किसी सॉस पैन में पानी आप साथ साथ गर्म करते रहें, कि अगर आपको ऐड करना हो तो आप उसमें वो कर सकते हैं। ये मैं यहाँ पे भुना हुआ ज़ीरा जो है वो स्प्रिंकल कर रही हूँ और इसके साथ मैंने ये हरा धनिया कटे हुए मेरे पास हैं, वो मैंने इसके ऊपर डाल दिए हैं, जस्ट टू हैव सम कलर, एंड ऑब्वियसली इसकी खुशबू बड़ी अच्छी आती है। हरा धनिया तो हर खाने में गार्निशिंग के तौर पे बड़ी अच्छी वो एक लुक देती है। और ये मेरा सालन तैयार है बिल्कुल। और मैं आपको वैसे बता रही हूँ कि बड़ी मज़े का लगता है ये, वाइट राइस के साथ आप इसको खाएं, एंजॉय करें, या गरम गरम नान हो तंदूर के तो उसके साथ भी बड़ा मज़ा आता है। अच्छा, इसको मैं हमेशा आखिर में सिमर होने के लिए रख देती हूँ, तो इसको आप कोशिश करें किसी चीज़ के ऊपर रखें, वरना ये लग जाएगा।